इस वक्त हैं हम कुल्लू मनाली के नगर में। आप देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा। पिछले कल लगातार रात से बारिश हो रही है, अभी भी रुक रुक कर बारिश हो रही है। ये पिछले कुछ दिनों में जो बारिश का रुख बना था, अब जाकर कहीं यहाँ बारिश हो रही है। आप देख सकते हैं पूरे पहाड़ पर मौसम बना हुआ है, बारिश हो रही है और आने वाले दिनों में भी बारिश बताई गई है। ऐसा मौसम है पहाड़ों का इन दिनों कुल्लू मनाली का।